आज मैं आया हूँ चुंबक किचन बार। IMT चौक में है चुंबक जाने के लिए एंट्री है। ऊपर फ्लोर में है चुंबक रेस्टोरेंट। बाहर कुछ ऐसा ही डिजाइन है। आ गया चिली चिकन। मटकी चिकन, चिकन कुरमा, चिकन फ्राइड राइस, चिकन बिरयानी, नान। आज चुंबक किचन बार में पार्टी था, पार्टी कंप्लीट हो गया। चलते हैं कुछ और मेरी ब्लॉग को देखते रहें, हंसते रहें, मुस्कुराते रहें।
लगातार भाई देखो